हे गाइस, दिस इज पुनीत फॉर गाइस मास्टर्स और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप अपनी YouTube वीडियोस के लिए परफेक्ट ऑडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ऑडियोज पे। तो YouTube वीडियो के लिए एक ऑडियो भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना कि वीडियो का कंटेंट। बिकॉज अगर ऑडियो अच्छी क्लैरिटी में रिकॉर्ड नहीं होगी तो वीडियो का कोई मतलब ही नहीं बनता, कोई दिखेगा ही नहीं। सो आज मैं आप लोगों को बहुत सिंपल सी ट्रिक बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप एक अच्छा ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, बहुत अच्छी इफेक्ट्स लगा सकते हैं। ये मेथड सभी के लिए यूजफुल है, चाहे किसी के पास अच्छा माइक हो ना हो, कोई मैटर नहीं करता। आप अपने स्मार्टफोन के माइक से, आप अपने लैपटॉप के माइक से, कंप्यूटर के माइक से, हेडफोन के माइक से सबसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक सिंपल सा मेथड बताने वाला हूँ और ये मेथड सब लोग यूज कर सकते हैं। नो मैटर किसी के पास अच्छी क्वालिटी का माइक है नहीं है, आप स्मार्टफोन के माइक से रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप लैपटॉप के माइक से रिकॉर्ड कर सकते हैं, हेडफोन के माइक से रिकॉर्ड, सब पे ये मेथड अप्लाई होगा कि हम एक सॉफ्टवेयर की हेल्प लेने वाले हैं ऑडियो को इम्प्रूव और रीटच करने के लिए, और साथ ही आप उसमें से नॉइज को रिमूव करेंगे। तो आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए ऑडियो रिकॉर्ड करने की ट्रिक अपनी यूट्यूब वीडियोज के लिए। तो विदाउट वेस्टिंग फर्दर मोर टाइम मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, और चलिए फटाफट कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ चलते हैं और वहाँ ट्रिक देखते हैं। ये है वो सॉफ्टवेयर जिसको हम यूज़ करने वाले हैं, ऑडेसिटी। तो इसका डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इसकी वेबसाइट डायरेक्ट विजिट कर सकते हैं audacityteam.org/downloads। तो ये कुछ ऐसा दिखता है डाउनलोड होने के बाद। दिखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड दिखता है, बहुत बहुत मैं इजी प्रोसेस बता रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले आपके पास एक ऑडियो होनी चाहिए जो आपने रिकॉर्ड की है। आपको बस उसमें डायरेक्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, इम्पोर्ट करना है। तो ऐसे ही ऑडियो यहाँ पे इम्पोर्ट हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको पूरी ऑडियो को सिलेक्ट करना। मैं आपको पहले प्ले करके दिखा देता हूँ इस ऑडियो में कितनी नॉइज है। So this is the sample audio I am recording with my laptop's inbuilt microphone, और हम ये देखेंगे हम इसको कैसे और बेटर बना सकते हैं। तो देखा आपने में कितनी नॉइज है। तो अब हम इसको करेंगे रीटच। तो कंट्रोल ए प्रेस करके मैंने इसको सिलेक्ट किया, उसके बाद इफेक्ट्स में गए। इफेक्ट्स में जाने के बाद इसको थोड़ा सा इक्वलाइज किया। मीन्स अगर आपकी वॉइस जिस भी तरह की, आप उस पर इक्वलाइजर लगा सकते हैं। अगर आपको खनक चाहिए आप ट्रेबल यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा बाहर चाहिए आवाज़ में तो बेस यूज़ कर सकते हैं। और बहुत तरह के यहाँ पे ऑलरेडी इक्वलाइजर्स बने पड़े हैं। तो जैसे मैंने इसमें बेस बूस्टर लगाया तो थोड़ी सी मैंने इसमें भारी की आवाज़। और अब नॉइज़ रिमूव करनी। नॉइज़ रिमूव करने से पहले एक बात आपको मैं बता देता हूँ। ये देखिए, ये है मेरी मेन ऑडियो और इसके आगे और पीछे मैंने ऐसे रिकॉर्डिंग की है। मतलब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करके मैं कुछ बोला नहीं, आसपास की आवाज़ें रिकॉर्ड की। तो बेसिकली नॉइज़ है क्या? नॉइज़ वही तो चीज़ है ना जो हमारी आवाज़ के अलावा हमारे आसपास नॉइज़ आ रही है। तो ये रिकॉर्ड करने का ये बेनिफिट है कि हमें एक नॉइज़ प्रोफाइल मिल गई है जिसको कि हम डिलीट कर सकते हैं। अब सिर्फ आपको करना क्या है, आप सिर्फ इसको सिलेक्ट कीजिए नॉइज़ प्रोफाइल को, और इफेक्ट्स में जाइए, नॉइज़ रिडक्शन, और इस पर क्लिक कीजिए गेट नॉइज़ प्रोफाइल। तो अब सॉफ्टवेयर ने क्या किया है, ये उसने रिकॉर्डिंग समझ ली अपने दिमाग में कि ये जो रिकॉर्डिंग है वो नॉइज़ की है। तो अब कंट्रोल ए से पूरी ऑडियो को सिलेक्ट कीजिए, इफेक्ट्स में जाइए और रिपीट नॉइज़ रिडक्शन। देखिए, ये देखिए नॉइज़ वाली लाइन कितनी पतली हो गई और बाकी ऑडियो में से भी अपने आप नॉइज़ हटती रहेगी, क्योंकि इसको पता है कि नॉइज़ क्या है। एक बार और कर दिया मैंने, और पतली हो गई। एक बार और कर दिया, और पतली होगी। अब मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ। So this is the sample audio I am recording with my laptop input microphone, और हम ये देखेंगे हम इसको कैसे और बेटर बना सकते हैं। देखा, अब नॉइज बिल्कुल गायब, बिल्कुल साइलेंस। तो अब और थोड़ा सा इसको ट्विकिंग करते हैं। सिलेक्ट किया सारे को और कंप्रेसर पे गए। इसकी वैल्यू हम छेड़े ना तो बेटर है, -14 ओके है इसकी वैल्यू कुछ। इसका क्या है कि ये जो स्पाइक्स होती हैं उनको मैनेज करता है हमारी ऑडियो में, कहीं आवाज़ कम कहीं ज़्यादा थी उसको मैनेज करता है। उसके बाद इसको नॉर्मलाइज कर लेंगे और दैट्स गुड। अब इसको प्ले करते हैं। So this is the sample audio और आप चाहे तो आप और जितने इफेक्ट्स लगाना चाहें आप इस पे लगा सकते हैं। So this is the sample audio I'm recording with। तो
अब मैं आपको पहले और बिफोर और आफ्टर की रिकॉर्डिंग सुना देता हूँ, आप खुद जज कर लीजिए कितना डिफरेंस आया है। So this is the sample audio I am recording with my laptop's inbuilt microphone और हम ये देखेंगे हम इसको कैसे और बेटर बना सकते हैं। So this is the sample audio I am recording with my laptop's inbuilt microphone और हम ये देखेंगे हम इसको कैसे और बेटर बना सकते हैं। तो होप सो गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई हो, और अगर आपको ये वीडियो ज़रा से भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, आपके यूज़ में आए, तो प्लीज़ इसको लाइक करना मत भूलिए। और अगर आपको इस कोई भी रिलेटेड क्वेरी और कमेंट हो, कुछ भी हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में डालिए। और अगर आपको कुछ से रिलेटेड हेल्प चाहिए तो आप मेरे पेज facebook.com/getmastersindia, जिसका लिंक यहाँ पे आ भी रहा है, आप उस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं मैक्सिमम जल्दी से जल्दी ट्राई करता हूँ कमेंट्स और फेसबुक पे रिप्लाई करने की। हालांकि फेसबुक पे थोड़ी अच्छी तरह मैं हेल्प कर पाता हूँ, बिकॉज हम डायरेक्टली इंटरेक्ट कर पाते हैं कमेंट्स के कंपैरेटिवली। आज की वीडियो के लिए इतना ही गाइस, और मैं अगली वीडियो लेके आऊँगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि जिनके पास कंप्यूटर नहीं है, जो कंप्यूटर्स में ये सॉफ्टवेयर नहीं यूज़ कर पाते, तो वो अपने मोबाइल का यूज़ करके भी काफ़ी हद तक ऐसी ऑडियो कर सकते हैं। तो मैं उस अगली वीडियो उस पर आएगी, तो स्टे ट्यून। और जिन्होंने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो यार। So this is Manish Sharma signing off for today. Take care, guys.